अस्सलाम वालेकुम। बहुत ज़्यादा खुश्क खांसी हो रही है, ज़ुकाम है या फिर आपका गला बहुत ज़्यादा ख़राब हो चुका है, तो भई इस काढ़े को दिन में 2 बार आपने इस्तेमाल करना है। आपकी प्रॉब्लम जो है वो सॉल्व हो जाएगी। 1 ग्लास पानी, 3 से 4 आपने छोटी इलायची इसमें शामिल करनी है, 4 से 5 लौंगे और 1 टुकड़ा जो है आपने अदरक का शामिल करना है और उसके साथ-साथ आपने इसमें दालचीनी शामिल करके अच्छे से बॉयल कर लेना है। आप इसको छान के दिन में 2 बार जो है वो इस्तेमाल करवा सकते हैं। अगर आप शुगर पेशेंट को दे रहे हैं तो आपने इसमें हनी शामिल नहीं करना। बच्चों को दे रहे हैं या घर में किसी और को दे रहे हैं तो आप इसमें हनी भी शामिल कर सकते हैं। दिन में 2 बार इस्तेमाल कीजिएगा और बहन को दुआ में याद रखिएगा। बहुत-बहुत